औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए पुराने से पुराने नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए तीर बेहदफ नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। ये नुस्खा इस्तेमाल करने से चाहे जितना भी बिगड़ा हुआ नज़ला ज़ुकाम हो या पुरानी खांसी हो तो वो इससे इंशाल्लाह ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा पुराने नज़ला ज़ुकाम और खांसी की वजह से जो दीगर अमराज पैदा हो चुके होते हैं, जिनमें सांस का फूल जाना या पसलियों के नीचे दर्द का होना, ये भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाते हैं। तो इसके साथ साथ ये मैदा के लिए भी ताकतवर मुकव्वी है, ताकत देता है, और आंतड़ियों के लिए भी ये बहुत मुफीद है। और इसके अलावा ये पट्ठों को भी ताकत देता है, जो कि इंसान की सेहत के लिए मुफीद साबित होता है, और मज़ीद जो है वो इंसान चाको चौबंद हो जाता है। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता हूँ कि इसके अज्जा क्या हैं, क्या और आपने उनको कैसे बनाना है। ये बड़े सादा से अज्जा हैं और इनको बनाना भी बहुत आसान है और बिल्कुल ये मुफीद नुस्खा है। तो आप इंशाल्लाह बनाएंगे और खुश हो जाएंगे। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसके अज्जा क्या क्या हैं। व्यूअर्स, अब मैं आपको अज्जा बताता हूँ और आप इनको नोट कर लें। इनमें है जी गूंद कीकर, निशास्ता, मलट्ठी और मिश्री। ये आपने लेनी है एक एक तोला। पहले आपने करना ये है कि निशास्ता को घी डाले बगैर आप कढ़ाई में डालकर थोड़ा सा भून लें ताकि ये ब्राउन हो जाए। और मलट्ठी आप तकरीबन 1.5 तोला ले लें। उसको कूट कर आपने उसका आटा हासिल करना है और उसका जो तिनके वगैरह निकलें उनको आप फेंक दें। तो ये आपने इसका आटा मलट्ठी का जो है वो आटा आपने हासिल करना है 1 तोला। ये चारों चीज़ें एक एक तोला हो जाएंगी। तो आप फिर इन चारों चीज़ों को यानी भुने हुए निशास्ता, मलट्ठी, मिश्री और गूंद कीकर को आप पीस कर मिला लें। और फिर आप थोड़ा सा पानी इसमें डालकर, थोड़ा सा, जिसमें पानी में जो है ना वो भीगने से गोलियां बन सकें, तो आपने थोड़ा सा पानी मिलाना है। तो इसके अलावा फिर आपने जो है ना वो चने के दाने के बराबर आपने गोलियां बना लेनी है। तो इस तरह से ये आपकी गोलियां तैयार हो जाएंगी, जिस तरह कि मैं पहले बता चुका हूं कि आपको ये लिए बड़ी मुफीद साबित होंगी। तो इसके लिए आप खाने का तरीका ये आपके लिए कि आपने 2-2 घंटे बाद, जिसको ये मसला हो यानी पुराना नज़ला और ज़ुकाम हो और पुरानी खांसी हो, 2-2 घंटा के वक्फे के बाद आपने एक एक गोली उसको देनी है और उससे कहना है कि वो उसको चूस लें। यानी मरीज़ उसको चबाए या निगले नहीं, बल्कि उसको चूसे। तो इंशाल्लाह 3 से 5 दिनों के अंदर पुराने से पुराना नज़ला और खांसी जो है उससे आराम हो जाएगा। व्यूअर्स, आप मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस मुफीद नुस्खा से फ़ायदा हासिल कर सकें। वस्सलाम। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो।